ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ, जय महाकाल, जनकदार, हरि हर, प्रणाम शंकर। अभी मैं आपको बताऊंगा जंगली प्याज जो होता है उसके उपयोग। ये जंगली प्याज है, ज़्यादातर नहीं मिलता है। ये सफ़ेद वाला जंगली प्याज है। जंगली प्याज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लाल वाला प्याज और दूसरा होता है सफ़ेद प्याज। ये भी जंगली प्याज है, इधर का ये भी जंगली प्याज है। इसको मैंने अभी इसमें लगाया है कुंडी में, मतलब लगाया है इसकी, किसी को देना है दोस्तों को। तो पहले यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्याज था, तो उसके बाजू में बहुत से निकले थे। 3 साल तक यहाँ पे ये वो प्याज था। तो मैं 3 साल के बाद जब प्याज निकाला, तो बहुत बड़ा प्याज निकला था और बाजू में ये सारे निकले थे, ये वाले सब निकले थे। तो मैंने इसको अभी भर दिया है। ये मैं सभी अपने दोस्तों को देने वाला हूँ, एक एक पैक करके। तो ये जो प्याज है, इसके जो उपयोग होते हैं, इसमें अगर घुटनों में अगर दर्द वगैरह है या फिर शरीर में कोई भी जॉइंट में तकलीफ है, अकड़न जकड़न है, तो इसका इससे जो प्याज निकलता है, तो उसको सरसों के तेल में बनाया जाता है और वहाँ उसकी मालिश करनी पड़ती है घुटनों पे, या फिर कमर दर्द रहे या कुछ भी रहे, उसमें इसका बहुत ही बड़ा फायदा होता है। लेकिन ज़्यादा ये मिलता नहीं है, लेकिन ये घर में लगाना भी शुभ होता है, इसलिए हमने घर में लगाया है। उसकी जो पत्ती होती है, इस तरह से उसकी पत्ती होती है, आप पत्ती देखो, क्योंकि पेड़ को दूर से देखने से अच्छा है उसको पूरा नीचे से ऊपर तक बारीकी से दिखाया जाए, तो समझ में आता है कि वो पौधा दिखता कैसे है। इसको फूल आते हैं फिर बड़े बड़े, जब फूल आएंगे तब मैं आपको एक वीडियो उसका दे, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। ये जंगली प्याज होता है इस प्रकार से। तो इसका आप तेल बना के यूज कर सकते हैं, और वैसे घर में भी लगाने के लिए अच्छा रहता है। दिखावे वाले पौधे लगाने से अच्छा है आप ये आयुर्वेदिक वाले पौधे लगाओ, घर के लिए अच्छा है, बहुत उपयोग में आते हैं। इसको खाते नहीं है, इसका जो प्याज निकलता है वो बिल्कुल अपना सादा जो प्याज होता है वैसा ही दिखता है दिखने में, लेकिन इसका उपयोग सिर्फ भारी इसके लिए किया जाता है, सरसों के तेल में उसको बना के लेना पड़ता है। यह हानिकारक होता है, हानिकारक होता है, इसलिए उसका उपयोग सिर्फ शरीर के दर्द के लिए तेल बना के किया जाता है। ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ, जय महाकाल, जय नागद्वार, हरि हर।